दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा शहर है जो अपनी इच्छा के अनुसार जब चाहे तब बारिश करवा सकता है। तो स्क्रीन पर डबल टैप करके आइए जानते हैं कि इस शहर का नाम क्या है। दोस्तों, इस शहर का नाम है दुबई। वैसे तो दुबई के पास लाखों लीटर पानी है, लेकिन ये समुद्र का खारा पानी है जिसे पीने का पानी बनाने के लिए काफी पैसा खर्च होता है। इस शहर में आखिर पीने का पानी आता कहाँ से है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, दुबई रेगिस्तान की बंजर जमीन पर बसा हुआ है। इस जमीन में पानी से ज्यादा तेल निकलता है, इसीलिए यहाँ पानी तेल से भी महंगा है। लेकिन दुबई आज दो तरीकों से पानी की जरूरत पूरी करता है। पहले समुद्र के पानी को साफ करके इस्तेमाल में लेना। दुबई का 80% पानी इसी तकनीक से आता है। दूसरा तरीका है दुबई बादलों पर प्लेन की मदद से सिल्वर आयोडाइड नामक केमिकल को डालता है, जो बादलों से जबरदस्ती बारिश करवाता है, जिसे स्टोर करके पीने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है।